डॉक्टर साहब, एलर्जी से बचाव के लिए कोई सादा सा नुस्खा बताएं। एलर्जी से बचाव का ये है कि दो तरह के आजकल स्प्रे आते हैं। एक होता है एंटी एलर्जिक स्प्रे नाक में, और एक होता है स्टीरॉयड का स्प्रे। तो अगर आप चाहते हैं कि ज़्यादा दवाई नहीं खानी तो आपने मुताल्लिका कंसल्टेंट से मिलके ना कोई सादा सा नाक का स्प्रे एलर्जी वाला जो है ना वो सेफ होता है। तो उससे आपको जो छींकें आती हैं ना उससे बचाव हो सकता है। ये